वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्नोमून। दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है और मैं दोबारा आया हूं और एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर। एक एमकेट का कीबोर्ड का मल्टीमीडिया कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग और रिव्यू मैं करूंगा इसका। तो बिना किसी देर के मैं इसको ओपन कर लेता हूं। पहले इसका कितना प्राइस पड़े मैं वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, 449 यानी कि 449 रुपीज़ इसको मेरे को पड़ा। और मैं इसको ओपन करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो जब तक मैं इसको ओपन करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसको ओपन कर देता हूँ, ठीक है ना। मैं इसको ओपन करके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों, इसके अंदर से मैं इसको निकाल लेता हूँ। हाँ, और बबल रैप को भी मैं हटा देता हूँ, ठीक है। बबल रैप को हटा देता हूँ। ये आ गया कीबोर्ड, ठीक है। और इसको क्या क्या है, आप पहले पिक्चर देख लीजिए, उसके बाद ओरिजिनल चीज़ को आपको देखेंगे। पहले क्या कुछ है तो देखिए, इसमें क्या है, माई पीसी ऐसा कुछ कुछ सब लिखा हुआ है। इसका जो जो कुछ है आप देख सकते हो। और इजी एक्सेस है, अल्ट्रा रिलायबल स्मूथ की स्ट्रोक यूवी मैजिक, ऐसा कुछ लिखा गया है। तो दोस्तों, जब तक मैं इसको अनबॉक्सिंग करता इसको ओपन करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और इसको मैं कंप्यूटर में लगा के भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। और ये क्या कुछ फीचर्स है, आप वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हो। तो पहले है कि स्पीड रेजिस्टेंट कीबोर्ड डिज़ाइन है, इजी एक्सेस टू मल्टीमीडिया एंड इंटरनेट फंक्शंस, स्टडी मॉडर्न एलिगेंट डिज़ाइन, सॉफ्ट कीज, सुपीरियर कंफर्ट, टाइपिंग एक्सपीरियंस, ऐसा कुछ है। एमकेट एक्साइट नियो इसका मॉडल है। और इसका दूसरी तरफ मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ऐसा कुछ है। तो इसको ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर रूपी की है, रूपी साइन है, रूपी सिंबल इसमें मिलेगा आप लोगों को। तो ओपन कर लेता हूँ, देखता हूँ अंदर से क्या निकलता है। चैनल को जरूर दोस्तों सब्सक्राइब कर देना, इससे ऐसा ही वीडियो मैं दोबारा जब अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत चला जाएगा। इसको ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों, ये है एमकेट का कीबोर्ड की का क्वालिटी अच्छा है, पर ये जो मल्टीमीडिया कीज़ है इसका क्वालिटी अच्छा नहीं है, क्योंकि ये रवा राइस है और ये प्लास्टिक का है, ठीक है। प्लास्टिक का मटेरियल भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं, बहुत बुरा भी नहीं, ठीक ठाक क्वालिटी का है, ठीक है ना। और इसको आप हाफ इंच आप ऊंचा भी कर सकते हो। ये दो स्टैंड दिया गया है। और इसको पानी में फ्लैश प्रूफ बोलता है। इसमें छोटा छोटा होल है, आप क्लियरली देख सकते हो। इन छोटा छोटा होल में अगर पानी गिरेगा तो निकल जाएगा। तो इसको मैंने कंप्यूटर में कनेक्ट कर देता हूँ, उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ क्या कुछ है। और इसका केबल कुछ लाइन दिया गया है, ब्रेडेड तो नहीं है, कुछ टेक्सचर्स केबल है। केबल का क्वालिटी अच्छा है, मेरे को अच्छा लगा। टेक्सचर्स केबल है और यूएसबी है, यूएसबी का क्वालिटी भी अच्छा है। तो कनेक्ट कर लेता हूँ। बोलते हैं कि प्लग इन प्ले। तो मेरे पास एक डेल का लैपटॉप है, देखता हूँ क्या होता है। कनेक्ट हो चुका है, आप देख सकते हो, ऑटो कनेक्ट होता है। मल्टीमीडिया फीचर्स भी चेक कर लेता हूँ। पहले क्या है, ये कुछ है म्यूट, देखता हूँ म्यूट होता है क्या। म्यूट बटन प्रेस करूँगा, म्यूट हो गया, ठीक है ना। वापस से प्रेस करूँगा, 100% हो गया। दूसरी है क्या, कैलकुलेटर, टिपता हूँ, इसको प्रेस कर देता हूँ। कैलकुलेटर आता है क्या, हाँ कैलकुलेटर आ चुका है। कैलकुलेटर आप देख सकते हो, कैलकुलेटर आ चुका है। कैलकुलेटर वापस आ गया, वापस कैलकुलेटर आ गया। अब ये क्या चीज़ है मेरे को पता नहीं, देखता हूँ प्रेस करने से क्या आता है, ठीक है। पीसी, माई पीसी, ओ अच्छा फीचर्स है, दिस पीसी, ओके। और अभी है होम बटन, होम को प्रेस करता हूँ, क्या आता है देखता हूँ।
होम बटन शायद होम आएगा, होम में कुछ नहीं आया, नहीं आया। होम में मेरा जो ब्राउज़र है वो ब्राउज़र ओपन हो चुका है। हाँ दोस्तों, होम बटन से ब्राउज़र ओपन होता है। मैं 2-3 बार प्रेस किया था, इसलिए ब्राउज़र ओपन हो चुका है। अच्छा कीबोर्ड है, क्वालिटी अच्छा है, इतना प्राइस में इतना बहुत ही बढ़िया है। और आप ये प्ले प्लस का बटन है, आप देख सकते हो। तो प्ले प्लस का बटन है, तो मैं देखता हूँ, कुछ सॉन्ग प्ले करके दिखता हूँ कि कैसा होता है, ठीक है ना। तो इसको प्ले करेंगे, यहाँ पर से मैंने सॉन्ग सिलेक्ट कर लेता हूँ कुछ सॉन्ग, और इसको प्ले करेंगे। कहाँ से प्ले करेंगे? ओपन विथ क्या है, विंडोज़ मीडिया प्लेयर। ठीक है, मैं विंडोज़ मीडिया प्लेयर से इसको प्ले कर लेता हूँ। कुछ सॉन्ग मैंने प्ले कर रहा हूँ विंडोज़ मीडिया प्लेयर से, ठीक है दोस्तों। मैं विंडोज़ मीडिया प्लेयर पे प्ले कर रहा हूँ। अभी मैं इसको पॉज करता हूँ, पॉज हो गया, यहाँ से पॉज करता हूँ, वापस प्ले करता हूँ, ठीक है। और अगर मैं नेक्स्ट करूँगा तो नेक्स्ट भी आएगा। साउंड कम रहा है, देख सकते हो, इससे साउंड कमता है, इससे साउंड ज़्यादा होता है, ठीक है ना। और नेक्स्ट करने से शायद नेक्स्ट हो जाएगा, ठीक है। 2-3 गाने सिलेक्ट करना है, मैंने तो एक सिलेक्ट किया था। अच्छा है, फीचर्स अच्छा है, सारे की काम कर रहा है, ठीक है। तो मैं आप क्लियरली देख सकते हो की का क्वालिटी अच्छा है और टेक्टाइल फीचर्स आपको मिलता है, अच्छा ही कीबोर्ड है दोस्तों। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना दोस्तों। अभी मैं ये नेक्स्ट बटन को आप लोगों को दिखाता हूँ, तो दिखता हूँ कि नेक्स्ट में कैसा चेंज होता है या नहीं होता है। आप देख सकते हो, नेक्स्ट अगर मारता हूँ तो सॉन्ग चेंज हो रहा है, ठीक है ना। नेक्स्ट मारता हूँ तो सॉन्ग चेंज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट मारता हूँ तो सॉन्ग चेंज हो रहा है, तो क्वालिटी वाइज अच्छा ही है, ठीक है। और प्रीवियस मारने से भी प्रीवियस वाला चेंज हो रहा है, तो यही है। पॉज कर देता हूँ, पॉज कौन सा वाला है, इससे पॉज हो जाएगा। अगर मैं आप लोगों को पूरा सॉन्ग सुनाऊंगा तो कॉपीराइट रेस्ट्रिक्शन आ सकता है, इसलिए मैं पूरा गाना आप लोगों को सुना नहीं सकता। इस कीबोर्ड में एक ही ड्रॉबैक है कि इसमें कोई स्लीप बटन नहीं दिया गया है। ऐसे भी आप अगर स्लीप इसमें करना चाहते हो तो आपको ऑल्टर F4 प्रेस करना है, ऑल्टर उसके बाद F4 प्रेस करना है। तो ऑल्टर F4 प्रेस करने से आप लोगों को स्लीप बटन आ जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो शट डाउन का ऑप्शन आया है, ठीक है ना। शट डाउन ऑप्शन आया है, स्टार्ट कर सकते हो, उसके बाद शट डाउन है और स्लीप, इससे ऐसा स्लीप कर सकते हो। ये जो है एरो मार्क, इससे एरो मार्क से आप उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा जूमिंग प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है ना। आप देखिए, मैं एरो मार्क प्रेस कर रहा हूँ, रिस्टार्ट और शट डाउन कुछ भी हो रहा है। मैं शट डाउन कर देता हूँ कंप्यूटर को, क्योंकि मेरा काम हो चुका है, आप लोगों को दिखाने का काम था मैं हो चुका है। और इसको मैं एंटर कर देता हूँ, इससे क्या होगा, मेरा कंप्यूटर शटिंग डाउन हो गया, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और ये कुछ नाम लॉक कैप्स लॉक इसको दिखाने को मैंने भूल गया, ठीक है ना। मेरे को वापस से कंप्यूटर को ऑन करना पड़ेगा। ये नाम लॉक कैप्स लॉक स्क्रोल लॉक का जो लाइट केस कितना जलता है वो आप लोगों को दिखाना चाहिए। मैं वीडियो को थोड़ा पॉज करता हूँ, उसके बाद ऑन होने पर मैं ये तीनों जो लाइट है उसको जला के दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं इसको पहले कैप्स लॉक को ऑन करता हूँ, लाइट बहुत ही कम है इसमें, देख सकते हो। दूसरी कीबोर्ड से इसका लाइट काफ़ी कम जलता है। नाम लॉक ऑन कर लेता हूँ, नाम लॉक ऑन हो चुका है। और स्क्रोल लॉक किधर है, स्क्रोल लॉक का दिख रहा है, हाँ अब दिख गया। तीनों के तीनों मैं ऑन कर चुका हूँ, आप देख सकते हो लाइट काफ़ी कम है। और एक कैप्स लॉक का है, तो तीनों लाइट ये है, ठीक है। मैं लाइट भी दिखा दिया। और इसमें जो है कि स्लीप का कोई बटन नहीं, पर उसका कोई चाहिए भी नहीं। आप ऑल्टर F4 करके स्क्रॉल डाउन करके आपको कंप्यूटर को स्लीप मोड में भेज सकते हो। तो यही है आज का वीडियो। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो, हैव अ नाइस डे, ओके। दोस्तों मैं इसमें आप लोगों को
टाइप करके भी दिखा देता हूँ। मैं ये वर्ड खुला हूँ और देखिए मैं इसे ऐसा टाइप करता हूँ और इसमें ऐसा अच्छी तरह लिखा दे रहा है। ठीक है दोस्तों, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।